एक थोड़ा सा पीछे हो जाइए लावा हम लोगों ने लावा बनाने के लिए सबसे पहले चंद्रमा को प्रयोग किया। उसके बाद हमने पहाड़ बनाने के लिए इसमें न्यूट्रन का यूज किया, मैप पर पेमेंट किया और लावा बनाने के लिए आपको बेकिंग पाउडर माइक ऊपर करो और लेकर डाला इससे लावा बनते थे। मैं आपको बता दूँ वोल्केनो क्या होता है। वोल्केनो हम लोग जगह करते हैं जहाँ से लावा बनता है। लावा मैग्मा की जगह पड़ता है। मैग्मा वोल्केनो के अंदर एक पत्थर होता है जो गर्म होता है। जब मैग्मा वोल्केनो के ऊपर वाली सतह पर इकट्ठे हो जाते हैं तो वो प्रेशर की गेट होने की वजह से लावा बन जाती है। और उसके बाद दुनिया में बहुत सारे वोल्केनो हैं जिनमें से एक वोल्केनो हमारे पाकिस्तान में भी है। मड वोल्केनो बलूचिस्तान है। मड वोल्केनो की ऊंचाई तकरीबन 6 से 7 मीटर हो ऊपर है। दुनिया में जितने भी वोल्केनो हैं सारे 3 से 7 किलोमीटर से ऊपर है और जितने भी वोल्केनो हैं 8 से 10 किलोमीटर के ऊपर फैले हुए हैं। मड वोल्केनो का समावेश हमारे पाकिस्तान में